वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। 13-13 सेवा समिति की तरफ से ये गुरु नानक रसोई जो कि हर रोज़ 1 बजे लगती है, आज भी लगी है। बारिश भी हो रही है, देखो संगत भी बहुत है। ये देखिए आपको मैं संगत दिखाता हूँ, संगत भी बहुत है लंगर छकने के लिए। आप देखें, ऐसी कोई बात नहीं है। ये 13-13 सेवा समिति की तरफ से गुरु नानक रसोई है जो कि हर रोज़ 1 बजे लगती है। ये देखें लाइन कितनी लंबी है, बाहर तक लंबी लाइन है, बहुत लंबी लाइन है। ये देखिए देखो कितनी संगत है।